सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? आशा करते हैं ठीक होंगे। स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल टेक्निकल अनमोल में। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपने देख ही लिया होगा थंबनेल पे कि जो मैंने बताया इस वीडियो में, जो हमारा होम थिएटर का सब स्पीकर होता है, सब वूफर होता है, जो वो हमारा क्लियर आवाज़ नहीं दे रहा, तो उसको इस वीडियो में हम रिपेयर करना चाहिए। वीडियो को ज़्यादा लंबे ना करेंगे, तो वीडियो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा मैंने आपको बताया था, ये जो देखिए हमारा होम थिएटर का प्लेट है और इसके अंदर हमारा सब वूफर है। ठीक है, इसके अंदर का जो सब वूफर है वो हमारा क्लियर आवाज़ नहीं दे रहा है, तो उसको हम आज रिपेयर करना सीखेंगे। ठीक है तो ये देखिए दोस्तों, हमारा मल्टीमीटर पहले हम कंटिन्यूटी पे ले जाएंगे। जो हमारा डाइवर्टर रहता है रेजिस्टेंस चेक करने के लिए, उस पर हम ले जाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसको हम लगाते ही हमारा डीप वन टाइम डीप आवाज़ आता है। ठीक है फ्रेंड्स, एक बार डीप करके आवाज़ आता है। डीप आगे मतलब हमारी आईसी ख़राब है। आपको आईसी देखने में ठीक लग रहा है सब कुछ, लेकिन ये हमारा आईसी एक बार हम चेक करेंगे, इसका वैल्यू चेक करेंगे क्या रेंज बता रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो हमारा देखिए हमको बता रहा है कुछ 400। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए फ्रेंड्स, मैंने आपको चेक कर रहा हूँ, चेक करके दिखा दे रहा हूँ। देखिए हमारा डीप करके आवाज़ आ रही है। ठीक है फ्रेंड्स, डीप करके आवाज़ आए तो मतलब हमारा आईसी ख़राब है। ठीक है फ्रेंड्स, इस पर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं, सिर्फ हमको एक आईसी चेंज करनी है। बहुत ज़्यादा मार्केट में 10 से 15 रुपये की आईसी मिलती है, वो हम लगा के इसके अंदर डाल देंगे और हमारी आवाज़ क्लियर हो जाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसको हम क्या करेंगे, इसको चेक कर लेंगे अच्छी तरह से। इसको चेक करने के बाद ये देखो हमारी आईसी ख़राब है। इसको देखिए हमारी ख़राब आईसी कैसी रहती है, हमारे फ्रेंड आपको दिखा रहे हैं। देखिए ख़राब आईसी हमारी फूट जाती है। जो आईसी फूट जाए वही ख़राब नहीं होती, और भी आईसी ख़राब हो सकती है फ्रेंड्स, जो अंदर से डेड हो सकती है, ब्रेक हो सकती है। तो उसको हम आज रिपेयर करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये देखिए हम इसको निकाल लेते हैं फटाफट। तो फ्रेंड्स, इसको हम फटाफट सारे ट्रैक, जो हमारा इसका पॉइंट होता है 4-5 जो इसका पैर होते हैं, लेग होते हैं, उसको हम काट लेते हैं। फटाफट काटने के बाद सोल्डरिंग आयरन से फटाफट निकाल लेते हैं। वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो, इसके लिए हम वीडियो को थोड़ा फास्ट कर दिया फ्रेंड्स। वीडियो को फास्ट हो गया, इसके लिए कोई टेंशन नहीं फ्रेंड्स। ये देखिए फ्रेंड्स, इसको हम अच्छी तरह से निकाल लेते हैं, जो बिल्कुल आसानी से निकाले, ट्रैक ना उखड़े फ्रेंड्स। बस ट्रैक उखड़ जाएगी तो आपको थोड़ी सी तकलीफ हो सकती है, बंद हो जाएगा, लेकिन ट्रैक उखड़ने के बाद तकलीफ हो सकती है। ठीक है, वीडियो थोड़ा लंबा ना हो, इसके लिए मैं इसको वीडियो को फास्ट कर दिया हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, और चैनल को नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और एक लाइक दबा के जाना फ्रेंड। तो वीडियो हमको मालूम है कि वीडियो आपकी यूज़फुल होने वाली है, तो वीडियो बहुत ही अच्छी होने वाली है दोस्तों। वीडियो को फुल टाइम वॉच करना, फुल देखना, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप देखना। जो भी आपका प्रॉब्लम है, सब ऊपर का प्रॉब्लम है, स्पीकर का प्रॉब्लम, सब सॉल्व हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, इसको हम शोल्डर की मदद से, जो हमारा लेग कटिंग कर गया था, मैं उसको निकाल ले रहा हूँ। तो उसको हम फटाफट निकाल ले रहे हैं। देखिए दोस्त, वीडियो को मैं स्किप नहीं कर रहा हूँ, वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है लेकिन स्किप नहीं कर रहा हूँ आपको, ताकि अच्छे से समझ में आ जाए। ठीक है फ्रेंड्स, ये देखिए हमने सारे के सारे इसमें लेकर निकाल दिए, इसको क्लीन भी कर दे रहे हैं। ये देखिए, ये हमारी आईसी है, जो 20-30 आईसी लगती है इसके अंदर। इसको हम हीट सिंक लगा देते हैं फटाफट, हीट सिंक लगा देंगे। ये देखिए हमारी 20-30 आईसी, इसको हम लगाना है, सीधी इस लगाना है, उल्टे नहीं लगाना है। इसमें दिया भी रहता है कैसे लगानी है फ्रेंड्स, 2 लेग नीचे, उसके बाद 3 लेग ऊपर, इस तरीके से हम इसमें लगा देते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, इसको हमने फटाफट लगा देते हैं। तो देखिए फ्रेंड, इसको हमने आईसी लगा दिया। अभी इसको हम सोल्डर करने की ज़रूरत है। उसको हम अच्छी तरह से सोल्ड करेंगे, ट्रैक आपस में शॉर्ट ना हो, इसके जो लेग हैं उसको आपस में शॉर्ट ना हो फ्रेंड्स। बिल्कुल ही आसानी से शॉर्ट, बहुत ही मुश्किल काम नहीं है फ्रेंड्स, छोटा सा काम है। ये देखिए हम इसको बहुत ही अच्छी तरीके से आराम से रिसोल्ड कर देते हैं। जो हमारा इसका लेग है, इसका पिन है। तो फ्रेंड्स, ये देखिए हमने सोल्डिंग कर दिया है, और चेक कर लें कहीं ट्रैक शॉर्ट ना हो। ट्रैक को चेक कर लें कहीं शॉर्ट ना हो फ्रेंड्स। शॉर्ट होने के बाद आईसी हमारी डेड हो सकती है, उड़ सकती है। ठीक है फ्रेंड, और भी प्रॉब्लम आ सकता है, रेजिस्टेंस ड्राइवर जो है वो जल सकते हैं। तो हमने चेक कर लिया अच्छी तरीके से, बिल्कुल कहीं शॉर्ट नहीं है, बिल्कुल ही अच्छी तरीके से पेस्ट ना लगा हो, ज़्यादा करके जो अभी मार्केट में आया हुआ उसका पेस्ट को यूज़ ना करें। हमारा जो डिब्बी वाली पेस्ट है तो वही इसको यूज़ कर सकते हैं आप। जो लिक्विड वाला पेस्ट है उसको ना यूज़ करिए, क्योंकि तो शॉर्ट करने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो फ्रेंड्स, ये देखिए मैं इसको अच्छी तरह से चेक कर लिया हूँ, बिल्कुल ही अच्छी तरीके से। अभी इसको हम सप्लाई देने की ज़रूरत है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसको हम सप्लाई देंगे और फिर चेक करेंगे आवाज़ कैसी आ रही है। अब हो सकता है मैं आपको भी टेस्ट करके दिखाऊँ। ठीक है, ये हमारा रेडी हो चुका है बिल्कुल। इसको हम सप्लाई भी दे दिए हैं, ये बिल्कुल अभी अच्छी तरह से आवाज़ आ रही है। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा रेडी हो चुका है, बिल्कुल अच्छी तरह से आवाज़ आ रहा है। आपको आवाज़ नहीं सुनाई दे सकता क्योंकि कॉपीराइट आने